खाली सामने फोकस में ना स्टार्ट कर दे। इसका भी देखते हैं क्या हुआ। पूरा मेरा जूता तो भीग ही गया, पूरा पानी अंदर घुस गया बारिश का, तो जोर से बारिश हुआ। यार क्या हो गया मेरा पैर का। ओह शिट, खत्म मेरा पैर। शिट यार, पूरा एकदम गीला गीला तो हुआ एकदम। शिट, अभी तो घर पहुंचने में 2 घंटा बाकी है। ये क्या हाल हुआ है मेरा पैर का। बारिश इतना हुआ, पानी भी घुस गए थे जूते के अंदर। देखो पैर का हाल।